हेलो, नमस्ते जी। आप ये देख रहे होंगे वीडियो में, ये पेड़ों के बीच में कुछ ब्लैक एंड वाइट है। तो ये क्या चीज़ है? ये एक बर्ड है। जहाँ पे हम यहाँ पे रिसाइड कर रहे हैं, इस टाइम रहते हैं, वहाँ पर ये यूनिक सा बर्ड मैंने देखा, तो मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ इसको शेयर करूँ। और एक और भी बुलबुल थी, जो तो हम देखते ही हैं, वो पता नहीं अब किधर चली गई है। लेकिन ये ब्लैक और वाइट ये बर्ड है। और ये बुलबुल भी आ गई, देखिए जी। ये तो आप सबने देखी हुई है बुलबुल, है ना। आवाज़ सुनिए इनकी कितनी प्यारी है, शांति एकदम। तो अगर आपको अच्छा लगा तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ऐसी अपडेट के लिए। थैंक यू।